हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल इंग्लिश रन। आज हम आपके लिए लाए हैं कॉमन इंग्लिश वर्ड्स विद हिंदी मीनिंग, ह्यूमन बॉडी साउंड्स। फर्स्ट इज स्नो, खराटे लेना। स्नो बोलते हुए ध्यान में रखिए, इसको स्नो बोला जाएगा, स्नोर नहीं, स्नो, खराटे लेना। सेकंड इज बर्प, डकार लेना। बर्प, डकार लेना। दैट्स प्रोनाउंसिएशन इज burp, not a burp. थर्ड इज snort, नाक से तेजी से सांस लेना, खासकर यह दिखाने के लिए कि आप नाराज हैं। दिस प्रोनाउंसिएशन इज snort. We cannot pronounce snort. फोर्थ इज hiccup, हिचकी लेना। hiccup, हिचकी लेना। दिस प्रोनाउंसिएशन इज hiccup. फिफ्थ इज snuffle, नाक से तेजी से सांस लेना। दिस प्रोनाउंसिएशन इज स्नफल। सिक्स्थ इज स्निफ, सूंघना। स्निफ, सूंघना। दिस प्रोनाउंसिएशन इज स्निफ। सेवंथ इज यॉन, उबासी लेना। दिस प्रोनाउंसिएशन इज यॉन, वी कैन नॉट प्रोनाउंस यावन। एट्थ इज साय, लंबी सांस लेकर मुंह फुलाना। दिस प्रोनाउंसिएशन इज साय, वी कैन नॉट प्रोनाउंस साई। नाइन्थ इज पैंट, हाफना। दिस प्रोनाउंसिएशन इज पैंट। टेंथ इज स्लप, खाने या पीने के दौरान चूसने की आवाज़ को स्लप कहते हैं। दिस प्रोनाउंसिएशन इज स्लप, वी कैन नॉट प्रोनाउंस स्लर्प। 11th एंड लास्ट इज ग्राउल, पेट से गुड़गुड़ाहट की आवाज़। हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल इंग्लिश रन। दोस्तों, आज हम यहाँ जानेंगे डिफरेंट टाइप्स